क्या पेड़ पौधे आपको छींकने या त्वचा में खुजली का कारण बनते हैं? हो सकता है कि आप पौधों से एलर्जी से पीड़ित हों। यह एलर्जी परागकण, घास या इंडोर प्लांट से हो सकती है। यह एक आम लेकिन अनदेखी की जाने वाली स्थिति है। गुप्ता होम्योपैथिक क्लिनिक में हम डिजीज स्पेसिफिक होम्योपैथिक इलाज प्रदान करते हैं। हमारे नेचुरल रेमेडीज बिना साइड इफेक्ट के काम करते हैं। हमारा पर्सनलाइज्ड इलाज आपकी इम्यून सिस्टम के साथ मिलकर शरीर की संवेदनशीलता को कम करता है। प्रकृति से डरे नहीं, उसे अपनाएं, सुरक्षित और प्रभावी इलाज के साथ।